बैठ भी नहीं पाती है? नहीं, कुछ पकड़ के बैठ जाते कुछ हैं। पकड़ के बैठना। हाँ। और ये बताइए कि घर में ऑपरेशन बोल रखा है कहीं? जी, वहाँ पर रांची में डॉक्टर एस सली। रांची में। हाँ, तो इसे पकड़ के बैठना कैसे बैठ पाती है? ये इधर रखते हैं जो और ऐसे बैठ जाते हैं। दोनों तरफ से पकड़ के बैठना ऐसे बैठ पाती है? बस। उठा भी ऐसी जाएगा। हाँ, उठा। ये पूरे में दर्द आता है कमर से लेकर यहाँ से पूरे यहाँ तक दर्द है और ये गर्दन में दर्द है। ये लहरता है, जलता है यहाँ पर। ये भी ऐसा लगता है जलता है, ये दोनों भी जलता है। और ये पैर के नीचे सूजन हो जाती है और जलता है। लहरता ऐसा कि जैसे कि पानी में हाथ रख के बैठे रहे, पैर भी पानी में इसको डुबा के बैठते हैं तो अच्छा लगता है। और गुस्सा बहुत आता है, चिड़चिड़ापन रहता है, इतना जलता है। गुस्सा आता है? गुस्सा हाँ, बहुत ज्यादा। कहाँ से आप? रांची। ठीक हो जाएगा। रांची से ये बात है आपकी जी। हमने ट्रीटमेंट दिया है, अब उठ के देखो। मैं तो उठती भी नहीं हूँ, मैं बैठती भी नहीं हूँ, है ना, मुझे बहुत परेशानी है। अब जो अभी ने बोल उठवा दे, ना उठवाए, अभी नहीं उठवा बोल रहे, डर लग रहा है? ठीक हो गई ये बहुत है। शाबाशी कैसे दी तुमने? वाह, शाबाश। अच्छा इलाज है? बहुत अच्छा इलाज है। कितने दिन से परेशान? हम तो 9 महीने से परेशान थे। अच्छा। बहुत ज्यादा दर्द होता था, बैठते थे तो उठ भी नहीं सकते थे, उठते थे तो बैठते। और इस साइड में पूरा जलन होता था, उसका बहुत चिड़चिड़ापन, इसको मारे मुझे बचा देना इंग्लिश तुम्हारे बराबर में। अब तो कुछ अब तो हल्का नहीं, पूरा हल्का हो गया है। और जो भी मतलब दर्द था वो भी अब रिलैक्स हो गए हैं। हमने कोई इंजेक्शन दिया? नहीं, कोई टैबलेट वगैरह खिलाई? कुछ नहीं। अच्छा ये अच्छा बता रही है, तुम्हें अच्छा लग रहा है? नहीं लग रहा? तुम भी खुश हो रहे हैं? अच्छा लग रहा है ना? हाँ, देखिए यही इलाज है और ये परमानेंट ठीक होंगे। ऐसा नहीं है कि आज ठीक हो गए, ऐसा नहीं। अब ये थोड़ा बहुत अगर अभी पहले दिन है, इनका भी पहला दिन है, थोड़ा बहुत दर्द आएगा, देखेंगे बॉडी कहाँ कहाँ क्या बताती है। ये बॉडी जैसे जैसे बताती जाएगी वैसे 2-3 दिन ठीक करते हैं। ये तो बॉडी इनकी बताएगी ना कि मुझे ये तकलीफ आई है, मुझे ये प्रॉब्लम आई है, दूसरी जगह आई, मेरी बॉडी में आई है, मेरी कहीं की, वो हम ठीक करते हैं। ठीक है, आप खुश हैं? खुशी है तो अपना खेला कूदा भागे दौड़े कुछ भी करो, खेला कूदा दौड़े भागे, तुमने यकीन भी न करा होगा।